The Tailor Bird and the Naughty Cat. Once upon a time, a tailor bird decided to build her nest in the kitchen garden of a household. She selected a brinjal plant for her home and beautifully stitched two leaves together with her beak, creating her nest. It is in this nest that she laid her eggs sometime later. After a few days, the eggs hatched and three tiny chicks emerged. They were so young, they could not open their eyes. They could not even fly. They could only call out in a shrill voice. Now, it so happened that a cat also lived in the same household. She was very mischievous and wanted to take the baby birds away. Every day, she would come to the tailor bird's nest and try to talk to her. At the same time, she would keep looking for an opportunity to take the chicks. In a sing-song voice, she would say, "Oh, my dear tailor bird, how do you do?" The clever bird would bow respectfully and reply, "Oh, my dear Maharani, I bow to you." And the cat would leave, proud and happy to be called a queen. The chicks forgotten. Time passed and the chicks grew. They could now see clearly and had strong wings. One day, their mother asked them, "My children, do you think you will be able to fly now?" "Of course, mother," they replied. "Then fly to the highest branch of that palm tree," she said. Her children immediately took flight and settled on the highest branch of the nearby palm tree. At long last, she smiled to herself and said, "Let the naughty cat come to me now. I will give her her dues." The next day, the cat, as usual, came to the brinjal plant and called out, "Oh, my dear tailor bird, how do you do?" The bird, instead of greeting the cat respectfully, stuck out her leg and said, "Go away, you naughty cat. I'm not afraid of you." The cat was furious. She immediately tried to climb up to the bird's nest. What do you think happened? The tailor bird flew far away and joined her children on the highest branch of the palm tree. And oh dear! The naughty, naughty cat got scratched by the brinjal thorns. देखो, स्टोरी देखते हो और सब्सक्राइब नहीं करते? कर दो जल्दी से। तो आज हम सुनेंगे टेलर बर्ड एंड नॉटी कैट को कैट की स्टोरी। तो टेलर एक बर्ड का नाम है और आप देख सकते हैं कि एक टेलर जो है वो एक पेड़ पे अपना घर बनाने की सोच रहा है और वहाँ पे उसको तभी एक ब्रिंजल का पेड़ दिख जाता है। उसके दो तीन पत्तों को एक साथ जोड़ के वो अपना घरौंदा उसके अंदर बनाती है, मतलब नेस्ट बनाती है, और वह छोटी छोटी लीव्स लाके उसके अंदर अपने अंडे डाल देती है। तो तीन अंडे वो डाल देती है, अंडों के ऊपर बैठ जाती है और बाद में उसमें से अंडों में से छोटे छोटे तीन बच्चे बाहर आ जाते हैं, लेकिन वो इतने बड़े नहीं होते हैं कि वो उड़ सके, यहाँ तक कि उनको आंखें भी अभी तक ओपन नहीं हुई है, आंखें बंद ही है। तो ऐसे इसमें टेलर को अपने बच्चों की बहुत फिक्र रहती है। छोटे छोटे आवाज से वो अपनी मम्मी को बुलाते हैं। वहीं पे उसी घर के पास एक बिल्ली भी रहा करती है। बिल्ली जो है वो बहुत लोभी लालची लोमड़ी की तरह है। उसे तो टेलर से कुछ लेना देना नहीं था, लेकिन उसके जो बेबी बर्ड्स हैं उनको दूर करना मतलब खाना था। तो वो हमेशा आती थी और टेलर के साथ बड़े प्यार से बातें करती थी। उसे हमेशा पूछा करती थी
कैसी है और उसे उसके बच्चे को एक बार देखना है, ऐसे बार बार बोलती रहती थी। और टेलर था, वो बड़े ही रिस्पेक्टिव मैनर में उसको बोलता था कि कैट महारानी, तुम बहुत अच्छी हो, ऐसे करके, और मैं बहुत अच्छी हूँ, मेरे बच्चे भी बहुत अच्छे हैं, मैं तुम्हें नमन करती हूँ महारानी, ये तुम्हारी किंगडम है और मैं इसमें छोटी सी चिड़िया रहती हूँ। ऐसे वो क्लेवर चिड़िया, मतलब टेलर चिड़िया, कैट को, बिल्ली को बताती थी। बिल्ली को क्वीन बोलते ही उसको इतना घमंड हो जाता था, वो बच्चों के बारे में तो भूल ही जाती थी और वहाँ से चली जाती थी। ऐसे ही कुछ दिन बीत गए और बच्चे अब बड़े हो गए थे, तो मम्मी ने उनको, मतलब बर्ड ने उनको पूछा कि देखो तुमको तो विंग भी आ गए हैं और वो अच्छे से स्ट्रांग भी हो गए हैं, तो क्या तुम मेरे साथ उड़ सकते हो? तो बच्चे बोले, मम्मी हमारे जो पंख है वो अब उतने स्ट्रांग हो गए हैं कि हम उड़ सकते हैं। तो उनकी मम्मी उनको बोलती है कि देखो वहाँ पे जो हाई बुशेस दिख रही है उसकी एक डाली पे जाके हम लोग बैठेंगे, ट्राई करके देखो तुम उड़ सकोगे। और जैसे ही मम्मी उड़ती है उसके पीछे वो बच्चे भी उड़ जाते हैं और वो हाइटेड प्लेस की डाली जो है वहाँ पे बैठ जाते हैं। तब चिड़िया को तो पता चल गया था टेलर को कि ये बच्चों को अब खुद की रक्षा, मतलब उड़ना आ रहा है, तो ये नॉटी बिल्ली जो है इसके हाथ में तो नहीं आएंगी, अब मैं नॉटी बिल्ली को लेसन पढ़ाती हूँ। वो दूसरे दिन ही हमेशा की तरह बैंगन का जो पेड़ है वहाँ पे बिल्ली आ जाती है। टेलर बर्ड अपने जो घोरंदा है वहाँ पे बैठी होती है और बिल्ली उसे पूछती है कि टेलर कैसी हो, क्या कर रही हो? तब बर्ड उसको रिस्पेक्ट देने की जगह पे अपना पैर ऐसे उसकी तरफ फेंक के बोलता है, निकल यहाँ से, अब मैं तुझसे डरती नहीं हूँ, बहुत डराया तुमने मुझे नॉटी कैट, इसलिए मेरे बच्चे को तुम नाराज ना करो, मारो ना, इसलिए मैं तुमको बहुत रिस्पेक्ट देती थी, लेकिन अब नहीं। तो बिल्ली को बहुत गुस्सा आ जाता है और बिल्ली अटैक करने के लिए बैंगन के पेड़ के ऊपर चढ़ जाती है। तभी टेलर बर्ड जो है वो उड़ जाती है और ऊंची डहाली पर बैठ जाती है। लेकिन बैंगन के पेड़ को, बच्चों आपने देखा होगा बैंगन का जो पेड़ रहता है, बैंगन के डालियों को काटे रहते हैं। अब टेलर बर्ड तो अच्छे से अपने बच्चों के साथ वहाँ पे बैठ जाती है बुश के ऊपर, लेकिन यहाँ पे बिल्ली का तो बहुत बुरा हाल हो जाता है, उसको बैंगन के कांटे चुभ जाते हैं। इसका मतलब है बुरे काम करोगे तो बुरा नतीजा पाओगे। Take care of my heart.